तो जब भी आप वेंटिलेटर ऑन करेंगे तो इस तरीके का स्क्रीन आएगा। स्क्रीन में ये स्टैंड बाय मोड में है। मैंने प्री चेक की स्टेप को स्किप कर दिया है क्योंकि टाइम काफ़ी कंज्यूम करता है। उसमें हमें इंटरनल लीक है या फिर अंदर के जो कैलिब्रेशन है वो सारे चेक किए जाते हैं। अगर आपकी यूनिट में वेंटिलेटर, ये वाला वेंटिलेटर है, तो बेटर है कि आप इसे पहले ही कैलिब्रेट करके रखें ताकि पेशेंट आने के बाद में हमारा समय उसके लिए बच जाए, उसमें हमारा समय बर्बाद ना हो, है ना। तो इसको कैसे एडजस्ट करते हैं, नॉब्स का क्या फंक्शन है, ये इसमें से हम पता कर सकते हैं। ये जो है इसको पकड़ के आप इसे रोटेट कर सकते हैं और ये यहाँ पे एक पीछे में नॉब दिया हुआ है, उससे आप इसके स्क्रीन को ऊपर नीचे कर सकते हैं। उसके अलावा ये टच स्क्रीन से भी काम करता है और ये मैन्युअली भी इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ से भी आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, जहाँ पे चाहिए वहाँ पे जाके सिलेक्ट करके इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो जो यहाँ पे दिया है इसका ऑपरेशन यहाँ से होता है। जैसे यहाँ पे FR2 दिया हुआ है, आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। PWP को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। रेस्पिरेटरी रेट को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं और PCO पीप को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे हमारा पहले ही डिस्कस हो चुका है, इस वेंटिलेटर में PIP नहीं है, यहाँ पे प्रेशर अबव पीप दिया हुआ है। कुछ कुछ वेंटिलेटर में PIP का वैल्यू डायरेक्ट आता है ना। तो इस वेंटिलेटर में PC अबव पीप दिया है। तो यहाँ पे अगर मैंने ये 11 सेट किया है और पीप 6 किया है तो ये पेशेंट को PIP टोटल 17 जा रहा है। ये चीज़ हमको समझना ज़रूरी है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ बटन्स दिए हुए हैं। यहाँ पे लिखा है स्टार्ट ब्रीथ। तो अगर पेशेंट कोई वेंटिलेटर ये इसमें है तो कोई पेशेंट को आपको अगर ब्रीथ देना है तो आप इसमें से दे सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर ऑक्सीजन ब्रीथ दिया हुआ है, यहाँ पे कोई पेशेंट अगर समझो आप सक्शन करना चाहते हैं और प्री ऑक्सीजनेट करना चाहते हैं, या फिर कोई पेशेंट डिटोरेट हुआ है और आप रैपिडली उसका FiO2 40 से लेके एकदम 100 करना चाहते हैं तो ये आप ऑटो ब्रीथ दे सकते हैं। जब भी आप ऑटो ब्रीथ देंगे तो ये ऑटो कॉन्सेंट्रेशन 100% हो जाएगा। इसके अलावा ये एक्सपिरेटरी होल्ड का बटन दिया हुआ है। एक्सपिरेटरी होल्ड में बच्चे का जो रेस्पिरेशन है वो स्टॉप हो जाएगा एक्सपिरेशन के बाद में, और ये यहाँ पे इंस्पिरेटरी होल्ड दिया हुआ है। इंस्पिरेटरी होल्ड में इंस्पिरेशन के बाद में रेस्पिरेशन होल्ड पे चला जाएगा। ये बच्चे का स्टैटिक लंग कॉम्प्लायंस कैलकुलेट करने के लिए ये दो बटन का यूज होता है। अब ये वेंटिलेटर में जब भी आप ऑटो ब्रीथ की बटन दबाएंगे तो FiO2 100% हो जाएगा 1 मिनट के लिए। उसके बाद वो अपने आप जो भी प्री डिटरमाइंड सेट लेवल थी उस पे आ जाएगा। कुछ वेंटिलेटर पे आप सेट कर सकते हैं कि अगर 40 का चाहते हैं और आप नहीं चाहते कि सक्शन के पहले भी उसको 100% ऑक्सीजन मिले तो आप 60 पे 70 पे उसको फिक्स कर सकते हैं। इसके अलावा ये साइड में ये आपने सेट किए हुए चीज़ें हैं। ये साइड में आप देखोगे कि कुछ बटन्स दिए हुए हैं जिसमें एक अलार्म प्रोफाइल है। अलार्म प्रोफाइल में आप जैसे बाकी वेंटिलेटर में सेट करते हैं, अपर लिमिट लोअर लिमिट सेट कर सकते हैं, मिनट वॉल्यूम देख सकते हैं, रेस्पिरेटरी रेट देख सकते हैं, एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर का लोअर लिमिट और अपर लिमिट सेट कर सकते हैं। ये इसके डिफॉल्ट वैल्यूज है। अगर आपका पेशेंट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का है तो उसका RR कभी भी 60-70 के ऊपर जा सकता है। तो आपको अकॉर्डिंगली रेस्पिरेटरी रेट का फिर मिनट वॉल्यूम का आपको लेवल सेट करना चाहिए। अदरवाइज जो अलार्म है वो काफ़ी बचता रहेगा। तो आपको इसको एडजस्ट करने के लिए ब्लू नॉब से इसको आप इस तरीके से कम कर सकते हैं, रेस्पिरेटरी रेट को बढ़ा सकते हैं। हमारे NICU में हम साउंड की लेवल थोड़ी सी कम रखते हैं ताकि जो बच्चे हैं उनको नॉइस पोल्यूशन ना हो। लेकिन जब आप अलार्म का साउंड कम कर देते हैं तब आपकी जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि ये बच्चा कभी भी अरेस्ट में जा सकता है। और अगर वेंटिलेटर अलार्म भी दे रहा है किसी कारण से, जैसे प्रेशर बढ़ गया है या फिर लीक बहुत ज़्यादा बढ़ गया है या एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर कम हो गया है, मिनट वॉल्यूम जितना चाहिए उतना डिलीवर नहीं हो रहा है, और अगर आपने अलार्म साउंड लेवल कम रखा है तो ऐसे इसमें फिर उसको नोट करना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए जब आप साउंड का लेवल कम रखते हैं तो कोई ना कोई पेशेंट के पास में होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा यहाँ पे सेव का है। सेव करने के बाद में जो भी स्क्रीन है वो सेव हो जाएगा। और ट्रेंड्स में आप पिछले 24 घंटे का ट्रेंड देख सकते हैं कि क्या हुआ, कैसे हुआ है। यहाँ पे उसके पीप का, टाइडल वॉल्यूम का, रेस्पिरेटरी रेट का,
बाद में कितनी बार वो स्विच बैकअप में स्विच हुआ, ये सारा डिटेल हमको यहीं पे मिल जाएंगे। उसके प्रेशर का, वॉल्यूम का और रेस्पिरेटरी रेट का ट्रेंड हमको यहाँ से मिल जाता है। इसके अलावा एक बटन दिया हुआ है न्यूरल असेस का। ये न्यूरल असेस एक नवा मोड होता है, इस वेंटिलेटर में वो नहीं है, बहुत कम जगह पे ये चीज़ यूज़ होती है, तो वहाँ पे आप ये न्यूरल असेस का आपको ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा यहाँ पे दिया है इन्होंने मेन स्क्रीन, ये शॉर्टकट है, कहीं पे भी आप है और मेन स्क्रीन दबा दोगे तो वो आ जाएगा। मेनू का जो भी आपने सेव किया है, बायोमेडिकल पर्सन ने जो भी सेटिंग्स किए हैं और बाकी सारी चीज़ों के लिए है, ये मोस्टली जो ऑपरेटर क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू इसका यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं है। क्विक असेस में आपको सक्शन सपोर्ट मिल जाएगा, लूप्स मिल जाएंगे, लूप जो भी वेंटिलेट हो रहा है बच्चा उसके लूप्स आ जाएंगे, वेव फॉर्म आ जाएंगे और बाकी सारी चीज़ें। इसके ऊपर हम सेपरेट क्लास लेंगे, वेव फॉर्म एंड ग्राफिक्स इन वेंटिलेटर करके, तो उस वक्त देखेंगे, लेकिन उसके लिए आपको यहाँ से जाना होता है। तो इस तरीके से हम अगर सेटिंग देखें ये इसकी मैके वेंटिलेटर की, तो कुछ इस प्रकार से इसका किया हुआ। यहाँ से आप बच्चे का मोड सिलेक्ट कर सकते हैं। अब मोड सिलेक्ट करने में जब भी आप प्रेशर कंट्रोल सिलेक्ट कर रहे हैं तो इसमें प्रेशर अबव पीप दिया हुआ है, रेस्पिरेटरी रेट है, पीप है और ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन। आप यहाँ से डायरेक्ट टच करके यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, उसको एडजस्ट कर सकते हैं। आई रेशियो अगर आपको बढ़ाना है तो आप इस तरीके से इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। और इंस्पिरेटरी राइज और ये तो फाइन एडजस्टमेंट है, वो हम धीरे धीरे सीखेंगे। इसके अलावा अगर आपको मोड चेंज करना है तो यहाँ पे आपको क्लिक करके ये सारे मोड्स यहाँ पे अवेलेबल है। उसमें से वॉल्यूम कंट्रोल में जाएंगे तो आप वॉल्यूम सिलेक्ट करेंगे, पेशेंट के वेट के हिसाब से 6 to 8 ml पर kg के हिसाब से आपको टाइडल वॉल्यूम सिलेक्ट करना है। अगर रेस्पिरेटरी रेट, पीप, FiO2, आई रेशियो, ये प्रेशर कंट्रोल और वॉल्यूम कंट्रोल में सेम रहेगा। सिर्फ प्रेशर कंट्रोल में आप प्रेशर सिलेक्ट करते हैं और वॉल्यूम कंट्रोल में आप वॉल्यूम सिलेक्ट करते हैं। अब जब भी आप वॉल्यूम कंट्रोल में होते हैं तो वेंटिलेटर कुछ भी करेगा लेकिन उतना वॉल्यूम बच्चे को डिलीवर करेगा। अगर आपने 80 ml वॉल्यूम सेट किया हुआ है, टाइडल वॉल्यूम सेट किया हुआ है, तो वो चाहे जितना प्रेशर लगे टाइडल वॉल्यूम 80 ml देगा ही। इसमें कभी कभी बैरोट्रोमा होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए पीडियाट्रिक में हम प्रेशर कंट्रोल यूज़ करते हैं। हमारे यूनिट में, हर यूनिट में ये स्ट्रैटेजी अलग रह सकती है। यहाँ पे आपको प्रेशर देना है, प्रेशर एडजस्ट करना है, लेकिन फिर आपको टाइडल वॉल्यूम जो जनरेट हो रहा है उस हिसाब से आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। कहीं कहीं किसी वेंटिलेटर में टीआई एडजस्ट कर सकते हैं आप, तो आपने जो रेस्पिरेटरी रेट रखा है ना, उस हिसाब से आपका टीआई चेंज होता है। दूसरा, आपने जो आई रेशियो रखा है उसके हिसाब से भी आपका टीआई, इंस्पिरेटरी टाइम, चेंज होता है। तो बहुत से वेंटिलेटर में आई रेशियो न देते हुए वो टीआई का बटन देते हैं और आपको आई रेशियो डिस्प्ले होता है। तो वाइस वर्सा, आप जितना रेस्पिरेटरी रेट रख रहे हैं उस हिसाब से आपको आई रेशियो या इंस्पिरेटरी टाइम सिलेक्ट करना होता है। इसके अलावा इसमें मोड दिया है पीआरवीसी। अब पीआरवीसी में सेटिंग आप देखोगे तो पूरे वॉल्यूम कंट्रोल के ही है, लेकिन ये प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल है। मींस इसमें आप देखोगे तो इसका ग्राफ चेंज हो जाता है वॉल्यूम कंट्रोल से प्रेशर कंट्रोल में। क्यों? क्योंकि ये प्रेशर को लिमिट कर देता है। ये एट ए टाइम बहुत ज़्यादा प्रेशर को बढ़ने नहीं देता। अगर समझो किसी कारण से पेशेंट के लंग्स खराब हुए हैं तो एट ए टाइम ये 3 सेंटीमीटर ऑफ वाटर से ही प्रेशर बढ़ाएगा, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ाएगा और कोशिश करेगा जो वॉल्यूम आपने सेट किया है उसको अचीव करने का। तो थ्योरेटिकली ये मोड बताता है कि जितना वॉल्यूम आप देना चाहते हैं उतना पूरा डिलीवर होगा और जितने मिनिमम प्रेशर में जाना चाहिए उतना मिनिमम के हिसाब से जाएगा। तो स्टार्टिंग के 2 ब्रीथ में वो कैलकुलेट करता है कि ये लंग को एक्सपांड करने के लिए कितने प्रेशर्स लगते हैं और फिर उस हिसाब से वो प्रेशर्स को एडजस्ट करता है। तो पीआरवीसी मोड थ्योरेटिकली बताता है कि वॉल्यूम, ये प्रेशर के जो ट्रॉमा होते हैं, बैरोट्रॉमा जो होता है वो लंग्स को कम करता है। मेरे हिसाब से ये मोड, लेकिन जो पेशेंट सिक है अभी, मतलब जिसके लंग्स थोड़े खराब हो रहे हैं और खराब हो रहे हैं, जिसका डिसीज अभी राइजिंग ट्रेंड पे है, उसमें थोड़ा
प्रॉब्लम कर सकता है, क्योंकि अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा एयर हंगर है और वो स्पॉन्टेनियसली रेस्पिरेशन खींच रहा है, तो ऐसी स्थिति में ये बहुत बार प्रेशर कम भी कर देता है, जिसके कारण कुछ ब्रीथ पेशेंट को जितने जाने चाहिए, जितना वॉल्यूम जाना चाहिए उतना जाता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये हर ब्रीथ के साथ में पेशेंट का प्रेशर एक्चुअली एडजस्ट करता है, हर ब्रीथ के साथ में। तो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ मैं ये खराब लंग्स के ऊपर ये मोड यूज़ करने के लिए एडवाइस नहीं करता मेरे पेशेंट जो होते हैं। हाँ, इसका फ़ायदा ये है कि जो पेशेंट रिकवरिंग है, समझो पेशेंट अभी इम्प्रूव हो रहा है, उसके लंग कॉम्प्लायंस इम्प्रूव हो रहे हैं, तो आपको बस इस मोड पे डाल देना है। जैसे जैसा उसका लंग्स इम्प्रूव होता जाएगा, उसके प्रेशर्स अपने आप कम हो जाएंगे, आपको बैठ के प्रेशर्स को टाइट्रेट नहीं करना पड़ेगा। बहुत बार जब आप पेशेंट प्रेशर कंट्रोल पे होता है और लंग्स इम्प्रूव हो जाते हैं, तो जितना प्रेशर आप दे रहे हैं उसमें लंग्स ज़्यादा एक्सपांड होने लगते हैं, और फिर किसी को तो मॉनिटर करते हुए आपको उसके प्रेशर्स कम करने पड़ते हैं। मेरे लिए इम्प्रूविंग लंग के लिए ये बहुत अच्छा मोड है, बट मैं सिक बेबी पे जिसके लंग्स अभी खराब हो रहा है, जिसका डिसीज अभी एक्टिवली प्रोग्रेसिंग है, उसमें मैं ये मोड प्रेफर नहीं करता। इसके अलावा ये प्रेशर सपोर्ट विद सीपैप है। इसमें हम देखेंगे कि सिर्फ प्रेशर सपोर्ट टिप और ये सारी चीज़ें इसमें रेट नहीं है, क्योंकि ये स्पॉन्टेनियस मोड है ना। अगर हमने पहले के वीडियो देखे होंगे तो ये स्पॉन्टेनियस मोड है, इसमें आपको रेट सेट नहीं करना है। इसके साथ में हम बैकअप वेंटिलेशन रखते हैं। अभी बैकअप वेंटिलेशन में आप इसका प्रेशर कंट्रोल में, ये प्रेशर कंट्रोल में शिफ्ट हो जाता है, तो उसके उसका प्रेशर कंट्रोल क्या, पीआईपी कितना होना चाहिए, प्रेशर अबव पीप कितना होना चाहिए, रेस्पिरेटरी रेट कितना होना चाहिए, हाई रेशो कितना है, आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अगर मैं चाहता हूँ कि अगर बैकअप में भी जाता है तो ये 20 से ज़्यादा ब्रेथ ना दे, तो मैं यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ। तो ये बैकअप वेंटिलेशन के साथ में आता है। तो ऐसा नहीं है कि आपने प्रेशर सपोर्ट सीपैप पे डाल दिया और पेशेंट ब्रीथ नहीं ले रहा तो भी वेंटिलेटर कुछ नहीं करेगा, इसमें बैकअप का प्रोविजन होता है। इसके बाद है SIMV। यहाँ पे SIMV के दो इन्होंने दिए हैं, SIMV विद प्रेशर सपोर्ट, वॉल्यूम कंट्रोल, जहाँ पे आप वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हैं, SIMV का रेट एडजस्ट कर सकते हैं, और एक दूसरा आता है प्रेशर कंट्रोल। प्रेशर कंट्रोल में आप प्रेशर का PC अबो पीप एडजस्ट करते हैं, मतलब प्रेशर अबो पीप एडजस्ट करते हैं। बाकी सेटिंग सारी सेम है। तो ये भी चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती है कि SIMV विद प्रेशर सपोर्ट यहाँ पे होता है। तो जैसे हमने डिस्कस किया है कि SIMV एक वीनिंग मोड है। पेशेंट जब स्पॉन्टेनियसली ब्रीथ करता है तो जितने ब्रीथ आपने सेट किए है, अगर आपने SIMV रेट 33 दिए है तो वेंटिलेटर 33 ब्रेथ ही देगा। अगर पेशेंट उसको सिंक्रोनाइज करता है तो सिंक्रोनाइज देगा, अदरवाइज वो खुद से होके 33 ही ब्रेथ देगा, उसके ऊपर के ब्रेथ वो नहीं ले सकता। तो उसके अलावा जो भी ब्रेथ लेता है वो खुद ले सकता है, लेकिन वो वेंटिलेटर फिर जितना प्रेशर सपोर्ट उसको एडजस्ट करोगे, जैसे यहाँ पे प्रेशर सपोर्ट हमने 11 का डाला हुआ है, तो ये 11 का जैसे ही बटन आ जाता है इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, है ना। तो आप इसको प्रेशर सपोर्ट को दे सकते हैं। PC अबो पीप आपने सेट किया 11, आप 11 के ऊपर इसको नहीं ले जा सकते, है ना, ये अलार्म देगा। अगर आपको 11 के ऊपर का देना है प्रेशर सपोर्ट तो पहले यहाँ का बढ़ाना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे बढ़ा पाओगे, राइट। तो PC अबो पीप ये SIMV के जो भी ब्रेथ है उसके लिए जाएगा, और जो भी स्पॉन्टेनियस पेशेंट ब्रीदिंग ले रहा है उसको प्रेशर सपोर्ट जाएगा। तो जनरली ये हम प्रेशर सपोर्ट के लिए ज़्यादा नहीं रखते, इसको हम जनरली 8-9 ऐसे ही रखते हैं, कम करने की कोशिश करते हैं, और धीरे धीरे फिर रेस्पिरेटरी रेट उसका कम करने की कोशिश करते हैं कि पेशेंट उस पर मेंटेन करता है कि नहीं। तो एक SIMV अपना ये स्पॉन्टेनियस मोड है। एक और इन्होंने PRVC मोड दिया हुआ है, ये भी सेम ऐसे ही है, लेकिन ये PRVC है, मतलब प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल है। तो एक लिमिट से ज़्यादा आपको ये प्रेशर बढ़ने नहीं देता। PRVC में ये प्रेशर कब तक बढ़ाएगा, वो धीरे धीरे इम्प्रूव करेगा, लेकिन जब आप अलार्म प्रोफाइल में जाएंगे तो यहाँ पे प्रेशर का अपर लिमिट दिया हुआ है। तो अगर यहाँ पे आपने 40 सेट करके रखा हुआ है, तो जब तक 80 ml डिलीवर करने के लिए, जो वॉल्यूम आपने सेट किया है उसको डिलीवर करने के लिए 35 सेंटीमीटर ऑफ वाटर पहुंच नहीं जाता, तब तक के वेंटिलेटर अलार्म नहीं देगा, है ना। तो ये लिमिट आपको बहुत सोच समझ के सेट करनी है। मैं एडवाइस करता हूँ कि अगर आपके अभी के प्रेशर्स 20 के लग रहे हैं
तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा 30 सेट कर दीजिए, ताकि आपको पता चले कि लंग्स डिटोरिएट हो रहे हैं। अदरवाइज आपने अगर यहाँ पे PRVC सिलेक्ट करके रखा हुआ है ना, तो 80 ml टाइडल वॉल्यूम देने के लिए वो प्रेशर बढ़ाता जाएगा, और जब तक 40 तक के नहीं पहुंच जाएगा वेंटिलेटर अलार्म नहीं देगा, तो आपको पता नहीं चलेगा कि पेशेंट के लंग्स डिटोरिएट हो रहे हैं। अगर आप ये अलार्म लिमिट इसकी अगर 30 पे रखते हैं, तो जैसे ही प्रेशर 25 पे पहुंचेगा ये अलार्म देना शुरू कर देगा। तो इसलिए जब भी आप PRVC पे पेशेंट को वेंटिलेट करते हैं, तो बेटर है कि आप उसकी लिमिट जो है प्रेशर की अपर लिमिट की 30 से ज़्यादा ना रखें, या फिर जो भी आपकी सेटिंग है उससे 5 या 10 सेंटीमीटर ऑफ वाटर ही ज़्यादा रखें। तो इस तरीके से आप यहाँ से इस पर मोड चेंज कर सकते हैं। तो डेमो पर्पज़ के लिए हम दिखा रहे हैं यहाँ पे, मैंने यहाँ पे ट्यूबिंग कनेक्ट नहीं की है अभी। तो ये वॉल्यूम वेव फॉर्म है, आप देख रहे हैं कि ये वॉल्यूम कंट्रोल का वेव फॉर्म है। यहाँ पे एक्सपिरेटरी मिनट वॉल्यूम लो दिखा रहा है 0.2, तो आप यहाँ से अलार्म को इससे सेट कर सकते हैं, है ना। तो पेशेंट का एक्चुअल वॉल्यूम कैलकुलेट करके आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं, तो ये अलार्म गायब हो जाएगा यहाँ से। जब भी आप वॉल्यूम सेट करते हैं तो आपको प्रेशर से देखना है पीक कितने हैं, क्योंकि यही आपको बताएगा कि आपके लंग्स की कंडीशन कैसी है। क्योंकि आपने जब वॉल्यूम सेट कर दिया है, जो आपने टाइडल वॉल्यूम यहाँ पे सेट कर दिया है, उतना डिलीवर करने के लिए वो जितना प्रेशर लगता है पूरे देगा, और उसी कारण से उतना प्रेशर भी वो डिलीवर करेगा। तो ये आपका सेटिंग है, ये आपकी ऑब्जर्व वैल्यू है। यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रेशर्स जो येलो में दिख रहे हैं वो प्रेशर्स है। पी पिक 33 है, पी मीन 14 है, PWP 5 का दे रहे हैं। आप 5 का डिलीवर दे रहे हैं, यहाँ पे 5 का ही हो रहा है। अगर किसी कारण से वो थोड़ा सा बढ़ जाता है, 6-7 हो जाता है, तो इसका मतलब है कि पेशेंट ऑटो पीप जनरेट कर रहा है। अभी ऑटो पीप भी एक कंसेप्ट है, वो हम आगे समझेंगे कैसा रहता है। तो आप कितना पीप दे रहे हैं और वहाँ पे कितना डिलीवर हो रहा है वो आपको देखना है। यहाँ पे रेस्पिरेटरी रेट 33 का है और टोटल 33 ही डिलीवर हो रहा है, मतलब पेशेंट स्पॉन्टेनियस ब्रीथ नहीं ले रहा है। अगर किसी कारण से पेशेंट स्पॉन्टेनियस ब्रीथ लेता है, तो ये लाइन यहाँ पे पिंक हो जाएगी, यहाँ पे T लिख के आएगा और आपका रेस्पिरेटरी रेट उतने हिसाब से बढ़ जाएगा। तो आप इसमें स्पॉन्टेनियस ब्रीथ भी देख सकते हैं। ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन मैंने 21% रखा है, यहाँ पे 21% जा रहा है, यहाँ पे आई रेशो भी डिस्प्ले कर रहा है। अब यहाँ पे टाइडल वॉल्यूम डिस्प्ले हो रहा है, यहाँ पे आपने 6.5 का टाइडल वॉल्यूम रखा है, वो 6.5 का डिलीवर हो रहा है। अगर दोनों में डिफरेंस आ रहा है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं लीक हो रहा है। ये प्रेशर कंट्रोल में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वॉल्यूम कंट्रोल में वो लीक को कॉम्पेंसेट नहीं करेगा, प्रेशर कंट्रोल में वो लीक को कॉम्पेंसेट करेगा। आप यहाँ पे देखोगे ये वॉल्यूम कंट्रोल की प्रेशर कंट्रोल वेव फॉर्म में चेंज हो गई है, राइट। और यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे आपने प्रेशर सेट किए थे, यहाँ पे आपने PCO पिप सेट किया हुआ है, इसको हम कम कर देते हैं। तो जब भी आप प्रेशर और PCO पिप सेट करते हैं, आपको टाइडल वॉल्यूम को टारगेट करना है। आपको जितना टाइडल वॉल्यूम जनरेट करना है उस हिसाब से आपको PCO पिप एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर आपने वॉल्यूम कंट्रोल पे लिया है, तो मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा वॉल्यूम कंट्रोल का वेव देख लें। और जब हम PRVC पे इसको चेंज करते हैं, तो उस वक्त इसका ग्राफ चेंज हो जाता है। तो आप देखिए यहाँ पे ग्राफ चेंज हो जाएगा। तो ये वॉल्यूम कंट्रोल का एकदम प्रेशर कंट्रोल में चेंज हो गया। तो ये प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल है, ये डिफरेंस है वॉल्यूम कंट्रोल में और प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल में। तो जो भी ट्रिगर पेशेंट ट्रिगर रहता है ब्रीथ, यहाँ पे ग्रीन लाइन आ जाएगी और यहाँ पे T लिख के आएगा। तो जितना भी T लिख के आ रहा है, पिंक लाइन आ रही है, वहाँ पे वो पेशेंट ट्रिगर्ड ब्रीथ है। तो जैसे मैंने बताया था कि आप यहाँ से ऑक्सीजन ब्रीथ अगर देते हैं तो 21% का 100% हो जाएगा। आप ET सक्शन करने से पहले पेशेंट को प्री ऑक्सीजनेट कर सकते हैं। जो स्टार्ट ब्रीथ एक दिया हुआ है यहाँ पे, तो स्टार्ट ब्रीथ में जो भी आपने दिया है और आपको थोड़ा पहले चाहिए, तो ये जब भी आप बटन दबाएंगे ब्रीथ शुरू हो जाएगा। वही सेटिंग्स रहेगी जो ऑलरेडी आपने सेट की हुई है, लेकिन थोड़ा जल्दी आ जाएगा अगर आपने जल्दी दबा दिया बटन, तो राइट। तो ऐसा आप थोड़ा सा ब्रीथ जल्दी दे सकते हैं पेशेंट को अगर ज़रूरत है तो। दूसरा यहाँ पे एक्सपिरेटरी होल्ड है,
तो आप इसको दबा देंगे तो पेशेंट एक्सपिरेटरी होल्ड में चला जाएगा। ये कुछ सेकंड के लिए जाएगा, 30 सेकंड के लिए जाता है इसमें, और उसके बाद में उसका फिर से अगर आप बटन दबा के भी है तो भी वो ब्रीदिंग उसका शुरू हो जाएगा। और इंस्पिरेटरी होल्ड में आप उसको इंस्पिरेशन में भी होल्ड करके रख सकते हैं। देखिए जैसे ही आपने इंस्पिरेटरी होल्ड पे रखा है, पेशेंट इंस्पिरेटरी होल्ड पे चला गया। ये स्टैटिक कॉम्प्लायंस करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए यूज होता है। और या फिर एक्सरे निकालते वक्त आपको अगर इंस्पिरेटरी फिल्म चाहिए तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं।